देश ही नहीं बल्कि विदेश की जमीन पर भी काफी नाम कमाया और दुनिया के सामने भारत का लोहा दिया गया। वहीं वर्ष 1984, 85 और 87 में उन्हें एशिया की सर्वश्रेष्ठ धाविका घोषित कर दिया गया। इतना ही नहीं, जकार्ता में 1985 में एशियाई दौड़ प्रतियोगिता की महानतम महिला धाविका के रूप में इन्होंने सुना मैं तुझे सुना